हेलो एवरीवन। अभी का कोई वीडियो किसी ब्यूटी ब्रांड पे नहीं है। एक्चुअली आप लोग तो जानते ही होंगे कि आजकल मौसम कितना बदल रहा है, कहीं बारिश हो रही है, कहीं ज़्यादा ठंड पड़ रही है, जिससे बच्चों की हेल्थ भी ख़राब हो रही है। कईयों को सर्दी जुकाम फीवर, तो ऐसा कुछ मेरे साथ भी हुआ एक्चुअली मेरे बेबी को। इसीलिए मुझे लगा कि आप लोगों से ये इंफॉर्मेशन और जो भी DIY और होम रेमेडी शेयर करनी चाहिए। सो दैट्स वाई। एंड अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, इससे मेरे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं जी। जैसे कि मैंने बताया मौसम बदल रहे हैं, मेरे बेटे को भी सर्दी जुकाम फीवर दोनों हो गया, जिससे मैं 1 वीक पूरा परेशान थी। तो दोस्तों उसका जैसे दवाई तो आप दे रहे, फर्स्ट बात ये है कि आप कभी भी अपने बच्चे को नेबुलाइज़र ना लगवाएं। इससे क्या है, जो नेबुलाइज़र लगती है तो जो उसका स्टीम होता है वो सीधा हमारे बच्चों के फेफड़ों तक जाती है, जो कि उनकी हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं है। और दूसरी बात ये कि अगर आप नेबुलाइज़र लगवाती हैं तो बच्चे को उसकी आदत पड़ जाती है और बिना नेबुलाइज़र की उसकी सर्दी बिल्कुल ठीक नहीं होगी। तो आप कोशिश करें कि हल्की फुल्की दवाइयाँ दें, अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट करें जिनकी दवाइयाँ आपके बच्चों को सूट करें और रियली इफ़ेक्टिव हों, ऐसे डॉक्टर से कंसल्ट करें। और सेकंड बात ये कि आप होम रेमेडी भी यूज़ कर सकती हैं। होम रेमेडी जैसे मेरे घर में, सभी के घर में दादी नानी से चली आ रही हैं कि आप लहसुन, फर्स्ट ऑफ ऑल लहसुन को आप कैसे यूज़ करना। जैसे जो बड़ी वाली कलियाँ आती है लहसुन, जिसको बोलते हैं देसी लहसुन, और जो भी हो उसकी बड़ी वाली कलियों को 4-5 कलियाँ आप उसके छिलके निकाल दें, तवे पे थोड़ा उसको भून लें। भूनने के बाद उसमें थोड़ा सा अजवाइन मिक्स कर दें, चाहे तो आप तवे पे अजवाइन भी थोड़ा सा भून लें, उससे क्या है कि उसकी स्मेल आने लगेगी। और सूती कपड़े में उसको बांध ले, एज अ पोटली बना ले। और बच्चा जहाँ सोता है या तो उसके तकिए के नीचे, या तो तकिए के नीचे तकिए के ऊपर रख दे, ताकि जो उसकी स्मेल है बच्चा सूंघे और वो अंदर जाए, जिससे उसके छाती और फेफड़ों को गर्माहट मिले और उसकी कोल्ड और कफ ठीक हो जाए। सेकंड बात दोस्तों ये है कि जैसे कई लोग बोलते हैं कि जैसे सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं बच्चों को लहसुन के वो माले बना के पहना जाए, वो तो नहीं पहना सकते बच्चों को आजकल, क्योंकि या तो खुद ही तोड़ देंगे या तो वैसे ही टूट जाएंगे। तो सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल सभी के घर में होता है। आप क्या करें, मस्टर्ड ऑयल थोड़ा सा गरम करें, उसमें 3-4 लहसुन की कलियां डालें और अजवाइन भी डाल दें। जब लहसुन अच्छे से पक जाएगा, भून जाएगा, ब्राउन हो जाएगा, तो आप उसको निकाल दें, एक छन्नी से छान लें, जिससे लहसुन और अजवाइन के जो पार्ट्स वो निकल जाएंगे। बट उससे कुछ चीज़ें होती जो ऑयल जो होता है अपने अंदर अच्छे से ऑब्जॉर्व कर लेता है। उसके बाद उसको एक अच्छे से बॉटल में स्टोर कर लें। उसके बाद बच्चे जब भी सोने जाए, सोते टाइम ही उसका ये यूज़ करें, जिससे क्या है कि वो कहीं जाएगा नहीं, हवा में नहीं पड़ेगा, जिससे उसकी स्मेल जो उसके नाक के थ्रू उसके बॉडी में एंटर होगी। तो उसके सर पे रख दें, उसके गले में लगा दें, छाती का जो एरिया उस पर लगा दें, पैर के तलों में अच्छे से उसकी मालिश करके उनको सॉक्स पहना के और सुला दें। आप देखेंगे कि आपके बच्चे की सर्दी कुछ हद तक तो ठीक ही हो रही है, और आई मस्ट से कि काफ़ी इफ़ेक्ट भी होगा उससे। और दोस्तों ट्राई करें कि बच्चे को, अगर बच्चा आपका समझदार है या छोटा भी है, मेरा तो अन्नू 11 मंथ का ही है, बट थोड़ा सा गुनगुना, ज़्यादा गर्म नहीं, बस थोड़ा कि बस लगे कि उसको गर्म कुछ पी रहा, तो आप उसको गर्म पानी भी पिला सकती हैं। और अगर आप अपने बच्चे को ऊपर का दूध पिलाती हैं तो वो भी पिला सकती हैं। इससे क्या है, इससे भी काफ़ी असर होगा बच्चे के ऊपर। और से थर्ड बात ये कि कई लोग सोचते हैं कि यार सरसों का तेल गरम करके सर पे रखने पर बाल पक जाते हैं, या फिर ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि मैं अपने बच्चे को 11 मंथ से ऐसा दे रही थी ठंड में, और अभी भी स्टार्ट कर रही हूँ, तो मेरे बच्चे के तो बाल बिल्कुल वाइट नहीं हुए हैं। तो आप ऐसा कर सकती है, इट इज़ सेफ एंड अच्छा है। बच्चे पर ज़्यादा बहुत जल्दी असर भी करता है और काफ़ी हद तक ठीक भी करता है। कि मैंने अपने बच्चे के लिए कैसे रखा ये देखिए दोस्तों,
कई लोग ये बॉटल देख के पहचान जाएंगे किस चीज़ का बॉटल है, बट ये देखिए आप ऐसे किसी खाली बॉटल को वॉश करके अपने देखिए सरसों का तेल अच्छे से इसको जैसे मैंने बताया वैसे करके आप स्टोर कर सकती हैं। और पूरी सर्दियाँ अगर आप यूज़ करेंगी तो और भी अच्छा है, क्योंकि पूरी सर्दियाँ यूज़ करने से एक तो बच्चे को कफ होता नहीं है, हो गया तो काफ़ी अच्छे से ये हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि काफ़ी बच्चों को आराम मिलता है। मैंने किया, मैं तो माई लोग जानती हैं जब बच्चे लोग बीमार हो जाएं या सर्दी जुकाम हो जाए तो कितना परेशान होती है, और पहले नहीं पता था, मुझे भी पता चल रहा है। तो दोस्तों काफ़ी इफ़ेक्टिव है, होम रेमेडी है, आप प्लीज़ ट्राई करें, आपको काफ़ी आराम मिलेगा, आपके बच्चों को भी आराम मिलेगा। और एक बात और दोस्तों, मुझे नहीं पता कि कई लोग जानते हैं कि नहीं, जो आप मस्टर्ड ऑयल में जब लहसुन की कलियां भूनती हैं तो कई लोग फेंक देते हैं, बट मेरी मम्मी बताती है कि अगर बच्चा खा सकता है तो उसको खिला भी दीजिए, क्योंकि वो कोई नुकसान नहीं करेगा, बल्कि अगर बच्चा खाता है तो उसके लिए बहुत हेल्पफुल है, बहुत अच्छा है, क्योंकि उसको खाने से गर्माहट मिलती है बॉडी को, जो ठंड में काफ़ी अच्छी है। और एक और अच्छी बात बताऊंगी कि मेरा बच्चा 11 मंथ का है, लेकिन मैंने उसको खिलाया और वो खा भी लिया। कई लोग शायद सुनेंगे तो बोलेंगे नहीं यार इतने छोटे बच्चे को लहसुन खिला रहे थे, लेकिन नहीं, ये काफ़ी अच्छा है। इनफैक्ट मेरा बेबी इसको च्युइंगम की तरह काफ़ी अच्छे से खाया, और मेरा बेटा बहुत जल्दी ठीक भी हो गया। इनफैक्ट उसकी जो रनिंग नोज थे वो तो स्टॉप हो गए, थोड़ा कफ था, बट अभी एकदम पूरे तरीके से ठीक हो गया था। एंड आई होप क्या ये वीडियो आप लोग के लिए यूज़फुल रहे, और प्लीज़ अगर मैं आप लोगों से थोड़ा कांटेक्ट कर पाई हूँ या फिर हमको मेरी वीडियो समझ आए तो प्लीज़ एक लाइक बनता है। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय बाय।